सो गाइस, सामने की तरफ से जो ये ट्रेन आ रही है ना, इसके अंदर है 100 करोड़ की कार जो कि प्योर गोल्ड है, इसलिए मैं आया उसको चुराने के लिए। सबसे पहले एक काम करता हूँ, इस ट्रेन को रोकता हूँ। सामने बंदूक लेके खड़ा मैं, फिर भी ट्रेन नहीं रोक रहा। रोक इसे। इनमें से किसी एक डब्बे के अंदर है वो सोने की गाड़ी। ट्रेन हो गई है कंट्रोल के बाहर और उतर गई है पटरियों से। ओ भाई, कहाँ जा रहा हूँ? झाड़ियों में मैं। चलो बच तो गया हूँ, पर मेरे ऊपर ट्रेन गिरेगी। दब गया मैं तो। अरे भाई साहब, बच गया भाई। पता नहीं यार कैसी गाड़ी होगी वो। और ये है वो डब्बा जिसके अंदर है वो गाड़ी। तुम सब्सक्राइब करोगे तो ऐसी एक और ट्रेन लूटेंगे। चलो खोलते हैं इसे। उससे पहले थैंक्स अमेजिंग विजन और 100 रुपीज सुपर थैंक। खुल चुका है डब्बा और ये है फॉर्च्यूनर।